हाँ, मैं अभी एक फ़िल्म कंप्लीट करके आई हूँ। मैं भुवनेश्वर में ही थी, इश्क रे। सो वो फिनिश हो गया, मार्च में रिलीज़ हो जाएगी। तो उसके बाद मेरा ये नेक्स्ट शूट है विदिन 10 दिन के अंदर। अभी उसके आगे एक और फिल्म साइन की है मैंने, काली करतूत। जादू टोने के ऊपर वो बेस है। और दूसरी फिल्म है अभी नाम डिसाइड नहीं हुआ है, फीमेल ओरिएंटेड फिल्म है। मैं जैसे कि कोशिश करती हूँ फीमेल ओरिएंटेड फिल्म्स करूँ जहाँ मुझे कुछ करने को मिले। 2-4 सीन्स मैं नहीं कर पाती, तो इसीलिए लेट्स सी, होप फॉर द बेस्ट। आई एम लुकिंग फॉर गुड स्क्रिप्ट, गुड प्रोजेक्ट। अभी आई एम नॉट फ्रॉम फिल्म इंडस्ट्री, तो मुझे बहुत मेहनत तो करनी पड़ेगी, बहुत कोशिश है, बहुत स्ट्रगल है।